रास्ता। पार्क में ये बच्चे क्या और गाइड देखते हम इधर। चुप। सक्षम से दोस्ती मत करो। ओके, आपको ये चीज़ दिखाता हूँ। इससे जो करेंगे और आपको एक तरफ दिखाता हूँ। ये दूसरी लाने वाला ये भैया दूर है। आप लाइक सब्सक्राइब करिए। देखो क्या है, हम यहाँ पे आज फोटो खिंचवाएंगे या खिंचवा भी नहीं सकते, अभी क्लियर नहीं है। अभी एक भैया जा रहे हैं काम करने। निकाल गया। एक ट्रकिया जा रहा है, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं ये ये देखिए गाइस, किरान आ रहे हैं, किरान गिट्टी लाने वाला। किरान बोलते हैं। सॉरी गाइस, मिस्टेक ये मैं जस्ट बोल दिया था। ये किरान है, ये गिट्टी लाने वाला है। इधर आ। बस गाड़ी ये देखिए नीचे से कैसे गिट्टी गिरेगा। आपको दिखा रहा हूँ, अभी मैं आ रहा हूँ वीडियो, ठीक है। एक चीज़ और आ रहा है जो कि इसको लोरल बोलते हैं। हमारी इधर लोरल बोलते हैं, इसको रोड बोलते हैं। ओके, अभी वो तो साइड हो रहा है। तो गाइस ये देखते हैं, तो बारीक आहे का बियम होतं सगळं होय आता काय तो ये पीच निकाल रहे केले
मिट्टी के तेल अंकल जा रहे हैं गाइस। अंश जाना नहीं, सॉरी गाइस, मैं अपने दोस्त को बोल रहा था। अच्छा, यहाँ पर यहाँ पे गिट्टी मुलायम कर जाएगा गाइस, ये देखिए यहाँ पे, इसलिए तो यहाँ पे बिछाया जा रहा है ये सब। ये देखो ट्रक गया, बस स्टॉप है। मैं आपको वीडियो काट के बोला हूँ ताकि वीडियो बढ़ाए ना, मिस्टेक ना हो ना। और लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। अंश इधर तक, अंश अंश अभी ये गिट मुलायम हो गया, यहाँ से जा रहा है। तो देखिए गाइस जहाज गया। ये पहला ट्रक जो यहाँ पे था और आ गया ये, पता नहीं। गिट्टी मुलायम करने वाला, ये गिट्टी मुलायम करने वाला लोलर बोलते हैं, मुझे नाम नहीं पता। रोड रोलर, रोड लोलर, ओके। और दूसरा ट्रक वहाँ पे जो सीमेंट गिट्टी बालू सब कुछ ले जाता है, वो वाला ट्रक है। गाइस मैं आपको इस चीज़ दिखाना भूल गया, अब तू नीचे करना, बल्कि ज़्यादा नीचे नहीं, ज़्यादा नीचे नहीं करना, थोड़ा सा। गाइस मैं आपको एक चीज़ दिखाना भूल गया, ये देखिए यहाँ से बीच बना है, अभी न्यू बीच बना है। तो देखिए गाइस यहाँ से ऐसे बना, अभी न्यू बीच बना है, आपको ऐसे से दिख रहा होगा। ज़्यादा दूर नहीं ले जा सकते आपको, बहुत ज़्यादा दूर बना है, अभी और तैयार होगा। फिर स्टार्टिंग यहाँ से नहीं हो रहा था, वहाँ से हो रहा था। अब यहाँ से बना के फिर वहाँ पे चले जाएंगे। फिर आप बनाते हैं पीछे बैक, कैमरा बैक, ओके। जूही दीदी का फ़ोन आ रहा है। तो गाइज 1 मिनट लाइन पे रुक जाए।